तो फाइनली मोस्ट अवेटेड Redmi Note 8 Pro का आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और पूरा डिटेल में बात करेंगे। हर चीज़ आपको यहाँ पे जानने को मिल जाएगा। कैमरा कैसा है और यहाँ पे PUBG में क्या ग्राफिक्स है और बाकी चीज़ें के बारे में बात करेंगे। वाइड वाइन L1 और बाकी कैमरा 2 API, गूगल कैमरा, सब चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ये सब चीज़ें जानने के लिए। तो फटाफट से यहाँ पे अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। और बॉक्स कंटेंट की यहाँ पे अगर बात करें तो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है सिम इजेक्टर टूल, कुछ पेपर यहाँ पे दिया है, कुछ वारंटी और यूज़र गाइड वगैरह जिसको कोई पढ़ता नहीं है। देन यहाँ पे आपका केस है और केस का क्वालिटी थोड़ा सा इम्प्रूव है, लेकिन अभी भी वही ट्रांसपेरेंट TPU केस है। अच्छा क्वालिटी का हार्ड केस अभी तक मिसिंग है। देन यहाँ पे आपका फ़ोन है, फ़ोन को रखते हैं साइड पे और यहाँ पे आपको इस बार फास्ट चार्जर इन द बॉक्स देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और इसके लिए थैंक्स जाता है रियलमी को। रियलमी अगर फास्ट चार्जर बॉक्स में नहीं देता तो Xiaomi भी ऐसा करके नहीं देता। देन यहाँ पे आपका टाइप सी केबल रखा है। तो जब तक फ़ोन यहाँ पे बूट होता है मैं आपको फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। तो नीचे के साइड पे आपको मिलता है 3.5mm हेडफोन जैक, टाइप सी पोर्ट, स्पीकर ग्रिल एंड मेन माइक्रोफोन। राइट पे आपको मिलता है पावर बटन एंड वॉल्यूम रॉकर। टॉप में आपका यहाँ पे सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक है और IR ब्लास्टर है। और लेफ्ट साइड में इस बार आपको दो सिम ट्रे दिया है, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट टाइम नोट सीरीज में डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट आपको मिलेगा। तो ये चेंज सिर्फ इंडियन यूनिट में किया है। अगर आप चाइनीज़ वेरिएंट से कंपेयर करें तो ये एक मेन डिफरेंस है कि यहाँ पे इंडिया में आपको डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है। देन यहाँ पे फ़ोन का बैक डिज़ाइन के बारे में बात करें, जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी खूबसूरत लगा। और ये पीछे जो है आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 देखने को मिलता है। ये वाइट कलर तो मुझे काफ़ी पसंद आया, लेकिन साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा स्लिपरी है और मेरे से एक बार गिर चुका है फ़ोन। तो कवर मैंडेटरी है, फ़ोन निकालते ही बॉक्स से कवर लगा देना, नहीं तो ग्लास है भाई कभी भी टूट सकता है। तो यहाँ पे 6.53 इंच का यहाँ पे फुल HD डिस्प्ले दिया गया है 19.5:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ। मैक्सिमम ब्राइटनेस जो है यहाँ पे 500 निट्स तक जा सकता है। HDR सपोर्टेड है। तो डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का यहाँ पे यूज़ किया गया है, लेकिन अगर एमोलेड दे देता ना तो मतलब कोई शिकायत ही नहीं होता यहाँ पे। तो इस बार डिस्प्ले में बेजल्स काफ़ी कम हो गए। नीचे के साइड में आपको बहुत कम बेजल देखने को मिलता है। ऊपर आपका डॉट नॉच है और साइड बेजल्स भी यहाँ पे काफ़ी कम है। तो मुझे लगा था यार नोटिफिकेशन LED दिया है कि नहीं, लेकिन नोटिफिकेशन LED है। ऊपर आपका डॉट नॉच में यहाँ पे नोटिफिकेशन LED को फिट कर दिया है। तो यहाँ पे फ़ोन हमारा सक्सेसफुली बूट हो चुका है और यहाँ पे MIUI वर्जन आपको 10 देखने को मिलता है। फिर ये अपडेट हो जाएगा MIUI वर्जन 11 में। और एंड्रॉयड जो है यहाँ पे एंड्रॉयड 9 है। एंड्रॉयड 10 आने वाला है, लेकिन कब तक आएगा उसका कोई कंफर्म डेट नहीं है, लेकिन एंड्रॉयड 10 आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो मेरे पास वेरिएंट है वो 8GB 128GB वाला वेरिएंट है। स्टोरेज यहाँ पे आपको फर्स्ट बूट पे 116.4GB यहाँ पे आपको फ्री मिलेगा। मैंने अभी तक कुछ भी इंस्टॉल नहीं किया था। ये 3 स्टोरेज वेरिएंट पे आता है। जो बेस वेरिएंट है आपका 6GB 64GB आपको पड़ेगा 15,000 रुपये का। 6GB 128GB पड़ेगा आपका 16,000 रुपये। 8GB 128GB आपको पड़ेगा 18,000 रुपये। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक छोड़ दूंगा, आप वहां से जाके परचेस कर सकते हैं। और कुछ डिस्काउंट भी चल रहा है शायद, तो आप एक बार चेक कर लेना, शायद आपको इससे भी कम रेट पे मिल जाए। तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट को मैंने सेट कर लिया और फेस अनलॉक को भी यहाँ पे सेट कर लिया। और आपको यहाँ पे पता है कि LCD डिस्प्ले में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं बैठ सकता है। तो यहाँ पे बैक साइड पे आपका फिजिकल सेंसर है और इसका स्पीड की मैं बात करूँ तो इंसेनली फास्ट है गाइज। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब आप अपना फिंगर प्लेस करोगे कि नहीं ये खुल जाता है। तो मतलब स्पीड में कोई शिकायत यहाँ पे नहीं है। फिजिकल सेंसर डेफिनेटली यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर से फास्ट है। प्लस यहाँ पे जो फेस अनलॉक है वो भी फास्ट है, लेकिन थोड़ा सा ना एनिमेशन में यहाँ पे मुझे डिले दिख रहा है, तो ये शायद अपडेट में फिक्स हो जाए। तो कैमरास की यहाँ पे बात कर लेते हैं। और सबको पता है कि 64 मेगापिक्सल का कैमरा है इस बार। तो चार कैमरा है यहाँ पे। मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, जो कि सैमसंग का सेंसर है। सेम जो Realme XT यूज़ किया है वही वाला सेंसर है। प्लस यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है। फ्लैश के ठीक नीचे आप देख सकते हैं 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा। तो Note 7 Pro में कैमरा बम्प आपको काफ़ी बड़ा देखने को मिल जाता था।
इस केस में भी कुछ अलग नहीं है, यहाँ पे भी कैमरा बम्प आपको काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है। प्लस कैमरा के ऊपर कौन सा ग्लास यूज़ किया गया है वो मेंशन नहीं है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 है 6 है क्या है मेंशन नहीं है, तो इजीली स्क्रैचेस यहाँ पे आ सकता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अच्छा क्वालिटी का केस यूज़ करो जिसपे कि कैमरा बम्प जो है कवर हो जाए। तो कैमरा इंटरफेस की थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो टिपिकल Xiaomi जैसा कैमरा इंटरफेस देता है वैसा ही टाइप का है। पोर्ट्रेट मोड 64 मेगापिक्सल का अलग से मोड है। बाय डिफ़ॉल्ट जो फोटो आता है वो 16 मेगापिक्सल में आता है। अगर आप 64 मेगापिक्सल में लेना चाहते हैं तो आपको 64 मेगापिक्सल का जो मोड है वहाँ पे जाना पड़ेगा। स्लो मोशन आप यहाँ पे मैक्सिमम 960 फ्रेम्स पर सेकेंड तक ले सकते हो। 120 और 240 का भी यहाँ पे सपोर्ट है। एक टिकटॉक मोड दिया है जिसका नाम है शॉर्ट वीडियो, बेसिकली एक टिकटॉक मोड आप कह सकते हो। टिकटॉक का थोड़ा बहुत फीचर यहाँ पे ऐड कर दिया है। वीडियो आप तीनों कैमरा से ले सकते हो, मैक्रो कैमरा से भी ले सकते हो, वाइड एंगल से भी ले सकते हो और मेन कैमरा से तो ले ही सकते हो। मेन कैमरा से यहाँ पे आप 4K तक ले सकते हो 30 फ्रेम्स पे, 1080p 30 fps 60 fps है। और यहाँ पे जो आपका वाइड एंगल कैमरा है उससे भी वीडियो ले सकते हो और मैक्रो से भी ले सकते हो। मैक्रो से सिर्फ यहाँ पे आप 720p वीडियोस ले सकते हो। तो मैक्रो वीडियो मैंने एक लिया था, आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी कूल पर्सपेक्टिव रहता है, वीडियो उतना हाई क्वालिटी का नहीं रहता है, फोकसिंग में भी काफ़ी दिक्कत रहता है, सब्जेक्ट का काफ़ी क्लोज आपको जाना पड़ेगा। तो काफ़ी कूल सा फीचर है। देन आपका बाकी जो फीचर है नाइट मोड, पोर्ट्रेट मोड, यहाँ पे मैनुअल मोड, सभी तरह का मोड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो कुछ फोटो सैंपल मैं वीडियो के एंड में अटैच कर दूंगा, अगर आप फोटो सैंपल देखना चाहते हैं तो वीडियो के एंड में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चीज़ नोट किया, जो 64 मेगापिक्सल मोड है इस पर अगर मैं फ़ोटो क्लिक करता हूँ तो बहुत जल्दी यहाँ पर प्रोसेस हो जाता है इमेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग इंस्टेंटली यहाँ पे इमेजेस जो है प्रोसेस हो जाता है। और यही चीज़ जब हम लोग नोट 7 प्रो में देखे थे तो बहुत टाइम लगता है, अभी भी बहुत टाइम लगता है 48 मेगापिक्सल मोड में अगर हम लोग फ़ोटो क्लिक करते हैं। वाइड वन L1 सर्टिफिकेशन की बात करें तो लेवल 1 है। HD स्ट्रीमिंग नो प्रॉब्लम। कैमरा टू API यहाँ पे अनलॉक्ड है, लेकिन Gcam में थोड़ा सा इशू है क्योंकि Gcam जो है मीडियाटेक प्रोसेसर पे ठीक से रन नहीं होता है या फिर रन ही नहीं होता है। तो यहाँ पे मीडियाटेक का G90T प्रोसेसर है, तो थोड़ा सा पंगा है। अभी फ्यूचर में शायद ये फिक्स हो जाए। तो अब बात करते हैं भैया PUBG सेटिंग्स के बारे में। अब मैं हर एक अनबॉक्सिंग वीडियो में आपको PUBG सेटिंग्स दिखाता हूँ, आप लोगों को काफ़ी पसंद भी आता है। तो पसंद आता है तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस करना। और इस बार Xiaomi ने जो प्रोसेसर यूज़ किया है वो ऑन पेपर काफ़ी पावरफुल है। मीडियाटेक का Helio G90T प्रोसेसर यूज़ किया गया है जो कि गेमिंग सेंट्रिक प्रोसेसर है, 12 नैनोमीटर प्रोसेस पे बना है। और PUBG सेटिंग्स यहाँ पे ऑन पेपर काफ़ी बढ़िया है। स्मूथ में आपको मिलता है भैया एक्सट्रीम फ्रेम रेट यानी कि 60 fps, और हाईएस्ट आप जा सकते हो HDR तक, और फ्रेम रेट HDR पे आपका रहेगा अल्ट्रा। तो यहाँ पे ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन और ऑन पेपर परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया लग रहा है, लेकिन एक्चुअल टेस्ट हम लोग करेंगे एक सेपरेट वीडियो में विथ फ्रेम रेट और टेम्परेचर चेक करेंगे और यहाँ पे बैटरी ड्रॉप बाकी सब चीज़ें चेक करेंगे। तो वीडियो काफ़ी जल्द आ रहा है, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। और कुछ अगर आप इसके रिगार्डिंग जानना चाहते हैं PUBG रिगार्डिंग तो कमेंट कर दो, मैं उसको इंक्लूड कर दूंगा वीडियो में। तो वीडियो के एंड में लगभग हम लोग आ चुके हैं और वीडियो के एंड में मैं फोटो सैंपल कुछ अटैच कर दूंगा। और बाकी अगर आप कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। नोट 8 प्रो से रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है बेझिझक कमेंट कर दो। वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना नोट 8 प्रो के और वीडियोज़ देखने के लिए। तो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही गाइस, मैं नाम इस्लाम, आपसे मिलूंगा किसी और नए वीडियो में। टिल देन हैव अ ग्रेट डे एंड गुड बाय। तो ये वीडियो शूट हो रहा है 4K 30 fps पे, और मुझे नहीं लगता 4K 30 fps पे आपको EIS मिलता है। तो स्टेबलाइजेशन आप देख सकते हैं कि किस टाइप का मिल रहा है। पूरा चमचमाता धूप है यहाँ पे। अभी मैं दोपहर में वीडियो शूट कर रहा हूँ और ऑडियो जो है यहाँ पे इंटरनल माइक से ही रिकॉर्ड हो रहा है, तो आप ऑडियो भी यहाँ पे देख सकते हैं। इसका आप वाइड एंगल से भी वीडियो ले सकते हैं, तो मैं अभी वाइड एंगल पे स्विच करता हूँ।
तो वाइड एंगल पे आप मैक्सिमम 1080p 30 fps पे ही वीडियो ले सकते हैं। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि कैसा टाइप का आपको वीडियो मिल रहा है। स्टेबलाइजेशन भी आप चेक कर सकते हैं, मैं यहाँ पे अभी चल रहा हूँ। तो अभी हम लोग मेन कैमरा का 30 fps पे EIS चेक कर लेते हैं एक बार। तो अभी हमने स्विच कर लिया है मेन कैमरा का 1080p 30 fps पे, जिस पे कि आपका EIS चालू हो जाता है। तो यहाँ पे आप स्टेबलाइजेशन जो देख सकते हैं काफ़ी बेटर रहेगा।